हेलो दोस्तों, मैं काजू गुप्ता आप सभी का स्वागत करता हूँ केयर फार्मा में। आज हम बात करेंगे अस्ताकांडियल सिरप के बारे में, जिसका हम कंपोजिशन, यूज, साइड इफेक्ट, डोजेज पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अस्ताकांडियलिस ये एक्सपेक्टोरेंट सिरप है जो चेस्ट कप को रिलीज आउट करने में हेल्प करता है एंड ब्रोंकियल अस्थमा पेशेंट को ट्रीट करने में हेल्प करता है। ये इसका इंट्रो था। अब हम इसके कंपोजिशन के बारे में पढ़ेंगे। इसमें 3 कंपोजिशन होते हैं। पहला लेवोसॉल्बुटामॉल जो ब्रोंचियोडिलेटर करता है, मीन्स ब्रीथिंग मसल्स को रिलैक्स एंड चौड़ा करता है, जिससे ब्रीथिंग ईजिली होता है। एंड सेकंड एम्ब्रॉक्स, ये माइकोलिटिक एजेंट होता है जो म्यूकस को थिन एंड लूज करके लंग्स एंड विंड पाइप एंड नोज से रिलीज आउट कर देता है। थर्ड है ग्वानाफेंसिन, ये एक्सपेक्टोरेंट होता है जो वॉल्यूम ऑफ फ्लूइड को इंक्रीज कर देता है एयरवे में, जिससे बलगम का चिपचिपापन रिड्यूस हो जाता है एंड कफिंग के थ्रू बलगम रिमूव हो जाता है। अब हम इसके यूज के बारे में पढ़ेंगे। इसका यूज कफ एंड कंजेशन में करते हैं, जो म्यूकस को लूज करने एंड कफ को रिड्यूस करने में हेल्प करता है। एंड इसका यूज एलर्जिक सिम्टम में करते हैं, लाइक नाक बहना, छींक आना एंड अस्थमा सिम्टम में जैसे घरघराहट की आवाज़ आना, सांस फूलना, सांस लेने में दिक्कत आना, ये सब सारे कंडीशन में इसका यूज करते हैं। अब हम इसके साइड इफेक्ट के बारे में पढ़ेंगे। इसका साइड इफेक्ट गैस्ट्रोइंटेस्टाइन में डिसबैलेंस करना, लाइक जी मचलाना, उल्टी होना, लूज मोशन होना, स्टमक में पेन होना एंड नर्वस सिस्टम में इसका इफेक्ट लाइक सिर दर्द होना, चक्कर आना ईटीसी। एंड एलर्जिक रिएक्शन में स्किन रैशेस होना एंड कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में इसका इफेक्ट एंड मस्कुलर में इसका इफेक्ट, लाइक एग्जाम्पल झटके आना, मांसपेशियों में ऐंठन होना एंड हार्ट रेट का इंक्रीज होना, जैसे ट्रैकीकार्डिया एंड घबराहट होना। ये सारे इसके साइड इफेक्ट हैं। अब हम इसके डोज के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों में इसको 2 से 5 साल के बच्चों के 2.5 से 5 ml देंगे दिन में 2 बार, और सिरप पिलाने के बाद 15 मिनट तक वाटर नहीं देंगे बच्चों को। एंड 6 से 12 साल के बच्चों को 5 से 10 ml दिन में 2 बार, एंड सिरप पिलाने के 15 मिनट तक वाटर नहीं देंगे। एंड एडल्ट में 10 ml दिन में 2 बार, एंड एडल्ट में सिरप पिलाने के बाद 30 मिनट तक वाटर नहीं देंगे। एंड इसका बेस्ट टाइम जो है बेड टाइम पे इसका यूज किया जाता है, जिससे कफ से इजीली रिलीफ मिल जाता है। आई होप ये सारी बातें आपको समझ में आई होंगी। ये वीडियो केवल नॉलेज पर्पज के लिए था। अगर आप इसका यूज करते हैं तो बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से यूज ना करें। आज के लिए इतना ही। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।